रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, ये क्या आराम होता से है लेने का। यार, बंदा हाँ। टिश्यू पेपर ही इस्तेमाल कर लेता है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। यार आपको पता है मेरा एलर्जी वाला सेंसिटिव स्किन है, एलर्जी हो जाएगी। आपको नहीं पता क्या इस बात का? बंदा देख ही लेता है, मुंह के ऊपर ऐसे छी छी कर रही है। ये कोई बात नहीं है वैसे करने वाली। मैं बदला लूंगा इसका, देखना। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बदले लेने वाले। A few moments later. ऐसा आपने मेरे से स्लीव वाला प्रैंक किया था ना, ये लोबे वाला स्नो स्प्रे वाला प्रैंक। एजी तू हैं?